हेलो दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये इसमें गियर बक्सा में इसका जो बेरिंग है ये लूज हो गया रहा, तो उसमें बुश लगवा दिया है। इसी बात पे जो है जो फॉल्ट पड़ा और जो भी इसमें नया डाला है सामान और जो इसमें देखने वाली आइटम है उसके बारे में हम बताएंगे आपको। चलिए शुरू करते हैं। पहले तो ये बुश लग गया है, खराद वाले से लगवाया है। और अब इसमें जो वो बेरिंग वाली जगह ढीली होने से ये गरारी कट गई रही। ये आप देख सकते हैं, ये काउंटर की गरारी है और 2 नंबर गियर को लगती है। और इसमें फॉल्ट ये रहा कि 2 नंबर गियर बार बार निकलता रहा। अब इसकी जगह पे हमने ये नई गरारी लगवा दी है। ये मशीन प्रेस मशीन से लगाई जाती है गरारी, प्रेस से ही निकलेगी और प्रेस से ही लगेगी। अब हमने क्या किया है कि ये पैकिंग ओल्ड मॉडल है तो पैकिंग तो मिली नहीं इसकी, और हमने एल पेपर से ही इसका काम चला रहे हैं। और आप जब इसका ये जैन पेपर बनाएंगे तब अंदर की तरफ पहले काटें और छरा से ऐसे छेद निकाल लें। एक तो छेद बहुत बढ़िया निकलते हैं और एल पेपर खराब भी नहीं होता। अब ये स्टार हांडी है, एक बार इसको चेक कर लें। अब गियर का काम कर रहे हैं तो एक बार इसको भी चेक कर लें। अगर दोस्तों इसका चढ़ा कम हो जाए, जैसे एल ख़त्म हो जाए, गियर एल ख़त्म हो जाए, तो इसमें फॉल्ट पड़ जाता है। इसमें फॉल्ट ये पड़ेगा कि आप गाड़ी के टायर तो जो है घूमेंगे लेफ्ट राइट साइड, लेकिन आपकी गाड़ी घूमेगी नहीं, वो सीधी ही जाएगी। अगर ये खराब हो जाए तो फॉल्ट इसमें ये पड़ता है। अब इसमें जो है वाशल डालने वाली है, थोड़ा मोटी वाशल डाल दें जिससे इसका जो है ढील खत्म हो जाएगी और चढ़ा इसका ज़्यादा हो जाएगा दांतों का। जो पहले वाली वाशल है वो पतली है। अब जो वाशल डालेंगे ये आप देख सकते हैं, ये पतली है वाशल। अब इसमें मोटी वाशल डाल देंगे। एक वाशल ऐसे नीचे की तरफ होगी तो दोनों तरफ मोटी वाशल डाल देंगे। ये लो, एक मोटी वाशल डाल दिया है। अगर अपने को चढ़ा कम लगेगा तो दोनों वाशल डाल देंगे, एक पतले वाली भी और एक मोटे वाली भी।
अब ये लगा के एक बार चेक करेंगे कि कितनी का ढील है। अब अपने को ये ज़्यादा लग रही है कि ढील ज़्यादा है, तो एक वाशल और लगा देंगे। अब एक वाशल जो है और लगा देंगे। अब जानू अपना ये ओके है। स्टार हांडी अपनी ओके है और काउंटर भी अपना जो है गरारी डलवा लिया है प्रेस मशीन से। अब इसको हम लोग जो है फिटिंग करेंगे। इसमें दोस्तों बात यह है कि कोई भी सामान इसमें उल्टा नहीं डालता है। अगर आप उल्टा डालेंगे तो आपका गेयर नहीं लगेगा। और पहली बात यह है कि इसमें उल्टा डलेगा ही नहीं। अगर आप कम जानकार हैं तो भी कोई बात नहीं है, अगर आप सही करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब उतना सामान डाल के इसको एक बार बंद कर लें। जो गरारी 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर है वो बाद में डाल देंगे, वो भी आपको दिखाएंगे कैसे डालती है। एक बार इसकी सेटिंग कर लेंगे कि दोनों तरफ जो है जगह बच जाए। एक एक सूत 1.5 सूत बॉडी के साथ टच ना हो। और उसके लिए जो है हम लोग क्या करेंगे कि जैसे लाक या कोई वाशल इसके भी बेरिंग के साथ जो है लगा सकते हैं, ताकि चढ़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देख सकते हैं ये लाक हमने डाला हुआ है, ये एक्सल लगा दिया है। ये एक्सल जो है ये स्टार जो हांडी खोली थी उसी में जाके कपलीन में लगता है। अब ये बेरिंग ये जो है ये शाफ्ट है जिसपे 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर गियर वाली शाफ्ट है। ये गरारी जो है ये पहला नंबर और बैक गियर की गरारी है। ये इसको जोड़ा गरारी भी बोल देते हैं और अंडा गरारी भी बोल देते हैं। ये अब देख सकते हैं इसमें अंडाकार जो है ये झरी बनी हुई है। ये आप देख सकते हैं इसमें ये अंडाकार, इसमें भी झरी बनी हुई है। इसको ऐसे लगाकर 6-7 दांता लगभग घुमा देना है और ये दोनों एक साथ जुड़ जाएंगी। अब ये फिटिंग हो गई है इनकी। अब इसको जो है गियर में डालेंगे, गियर बक्सा में डालते हैं। ये काउंटर की बेरिंग जो है लगा रहे हैं। इसमें भी अगर चढ़ा कम ज़्यादा हुआ तो ये आप देख सकते हैं, अगर साइड में जगह ना बच रही हो तो हम लोग जो है लेफ्ट साइड या राइट साइड जो है लगा सकते हैं वाशल या कड़ा या लाक, कोई भी आइटम। ये आप देख सकते हैं ये एक तरफ इधर भी जगह बची हुई है, इस तरफ भी जगह 1.5 सूत लगभग जगह बची हुई है दोनों साइड, तो बॉडी के साथ टच होने का सवाल नहीं है। और ये जो गरारा है ये गरारे के साथ भी अब टच नहीं होगी। जैसे ये वाशल लगा रहे हैं
तो ये ओवर नहीं होनी चाहिए साइज में। ये ओके है, इसका ढक्कन लगा दें। ये क्लच वाली शाफ्ट है। ये क्लच वाली शाफ्ट लग चुकी है। एक तरफ बोल्ट लगा दें। और ये दूसरी तरफ जो है पैरिंग लगा दें। ये आप देख सकते हैं कि इसको लगाकर लगभग 6-7 दांते ऐसे घुमा दे रहे हैं। अब इसको उसमें डाल देंगे गियर बक्सा में। ये गियर वाली शाफ्ट जो है लगाई है। ये 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, ये 3 गिरारी है। और जो 1 नंबर के लिए काम करती है वही रिवर्स गियर के लिए काम करती है। ये 2 शरे हैं जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। अगर ये शरे ना डाले जाएं बीच में तो जो है गियर अपनी मर्जी से चलेंगे। जैसे उनका मन करेगा कि 1 नंबर लगना है, 1 नंबर भी लगेगा और साथ में 2 नंबर भी लग जाएगा। तो आप ये गलती कभी ना करें कि जो ये बीच वाली 2 छरें हैं, अगर आपके पास गुम हो जाएं या कोई बात हो जाए तो आप साइकिल के जो सेंटर एक्सल वाले शरे होते हैं आप वो लगा सकते हैं। ये इसमें 3 टक हैं और एक साइड एक है। ये जो साइड में है वो जो शरे अभी आपको बताया गया है कि साइकिल वाले होते हैं वो साइड में काम करते हैं। और ये जो ऊपर के 3 हैं इसमें दूसरे शरे काम करेंगे स्प्रिंग वाले। जैसे ये एक राड लगाएंगे और जब दूसरी राड लगानी होगी तो अपने को ये गियर न्यूट्रल करना पड़ेगा। अगर कोई भी गियर लगा हुआ तो दूसरी राड डलेगी भी नहीं। ये आप बात का ध्यान रखें कि जब आप ये डालें तो दोनों न्यूट्रल में होनी चाहिए राड। आप ऐसे देख भी सकते हैं कि शरा बाहर तो नहीं है और जहां ये शरा अंदर चला जाए आप देख सकते हैं ये न्यूट्रल है। देखो, तो अब ये दूसरी राड लगाएंगे। दूसरी राड लग चुकी है। सिलेक्टर राड बोलते हैं इसको। आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं आप यहीं पर गियर लगाकर। हमको तो ये ओके लग रहा है। ये देखें
गियर लगा हुआ है, ये क्लच आउट घुमा रहे हैं तो ये घूम रहा है, जो एक्सल है ये घूम रहा है। अब ये न्यूट्रल कर दिया है गियर तो ये फ्री में घूम रहा है। ये स्प्रिंग और ये शरा ये ऊपर से डलते हैं। अगर गियर बार बार निकल रहा हो तो इस स्प्रिंग से भी हम थोड़ी बहुत सेटिंग कर सकते हैं। यही स्प्रिंग का दबाव बढ़ाया जा सकता है या घटाया जा सकता है। दोस्तों अब गियर हमारा ओके है। ये अब इसमें गियर डालना बाकी है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और आप किस चीज़ के बारे में नॉलेज लेना चाहते हैं वो भी कमेंट कर दें, हम फिर उसके बारे में वीडियो बनाकर डाल देंगे। और लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर दोस्तों आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू, शुक्रिया।